भैया आप सिर्फ हर रोज मेरे को मूली की सब्जी खिलाते हैं। अरे पोल्टू तू क्यों गुस्सा है? तेरे को पता भी है इस मूली की मदद से एक अच्छा रेसिपी बना सकते हैं हम। चल इस मूली को लेकर जल्दी से घर पे चलते हैं और जल्दी जल्दी मेरे काम में हाथ लगा। तो दोस्तों पोल्टू जानता नहीं है कि खेती बाड़ी कितना मुश्किल का काम है। एक किसान हर मुश्किल को पार करने के बाद ही उस फसल को बनाते हैं। तो दोस्तों कोई बात नहीं, पोल्टू जब मेरे काम में हेल्प करते हैं तब मेरे को बहुत अच्छे लगते हैं। पर दोस्तों हम लोगों को तो बुरा तब लगता है जब हम लोग इतने मेहनत से इस वीडियो को बना तब आप लोग इस वीडियो को एक भी लाइक नहीं करते। तो दोस्तों प्लीज इस वीडियो में एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और दोस्तों 5+5 कितना होता है कमेंट में जरूर बता के देना। तो दोस्तों पहले मैं इस मूली को छोटे छोटे पीस में काट कर लेती हूँ, उसके बाद मिर्ची देके इसके ऊपर तेल लगा देती हूँ। तो दोस्तों देखो हमारा मूली का रेसिपी रेडी हो चुके हैं। चल पलटू आजा जल्दी खा के बता कैसा हुआ है। अरे वाह भैया वाह, ये तो सच में बहुत ही टेस्टी हुआ है।